एक जंगल में रोली नाम की एक चिड़िया रहती है। उसके पास एक जादुई पत्थर रहता है। यह बात जंगल में किसी को भी नहीं पता थी। वो जादुई पत्थर रोली को बहुत मदद करते थे। वो जब कहती कि घर साफ कर दो तो वो पूरा घर साफ कर देती थी। जब वो कहती कि मुझे अच्छे अच्छे पकवान खिलाओ तो वो बहुत ही स्वादिष्ट पकवान बना देती थी। जंगल में सारे जानवर हैरान रहते थे कि ये रोली चिड़िया हमेशा खुश कैसे रह लेती है। इसे किसी भी चीज की कभी कोई कमी नहीं होती है। बड़ी मस्त इसकी जिंदगी है। काश हमारी भी ऐसी जिंदगी होती। सब उसे देख यह कहते, ये सब तो उस जादुई पत्थर का कमाल था। एक दिन अचानक से जंगल में बहुत तेज तूफान आ जाता है और रोली चिड़िया का घोंसला टूटकर नीचे गिर जाता है। घोंसला गिरने की वजह से उसका पत्थर उस तूफान में कहीं खो जाता है और तूफान थमने के बाद वो उस पत्थर को ढूंढने लगती है। बहुत ढूंढने के बाद भी उसे वो पत्थर नहीं मिलता है। वो बहुत परेशान हो जाती है और सोचती है कि अब मैं क्या करूं? उस पत्थर को कैसे ढूंढूं? रोली सोचती है, इस जादुई पत्थर के बारे में किसी को नहीं बताना है, पर लगता है अब किसी की मदद लेनी ही होगी। जैसा कि मेरी नानी ने कहा था कि इस जादुई पत्थर के बारे में किसी को नहीं बताना, क्योंकि ऐसा करने से इसकी शक्तियाँ खत्म हो जाएगी। रोली ऐसा मन में सोचते सोचते विचार करने लगती है और किससे मदद लूं यह सोचने लगती है। तभी वो निर्णय लेती है कि मैं हाथी से मदद लूंगी और वो हाथी के पास चली जाती है। हाथी भैया मेरी मदद करो ना। हाथी कहता है, मदद? कैसी मदद चाहिए तुम्हें? मेरा एक चमकीला पत्थर जो इस तूफान में कहीं खो गया है और यह पत्थर मेरी नानी ने मुझे बहुत संभाल के रखने के लिए कहा था, जो बहुत ढूंढने के बाद भी नहीं मिल रहा है। क्या आप उसे ढूंढने में मेरी मदद करोगे? ऐसा कहते ही हाथी रोली के साथ चलने के लिए तैयार हो जाता है और रोली और हाथी दोनों उसके घोंसले के आसपास उस चमकीले पत्थर को ढूंढने लगते हैं। बहुत समय बीत जाने के बाद भी उन्हें वो चमकीला पत्थर नहीं मिलता है। फिर हाथी रोली से कहता है कि रोली, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पा रहा हूँ। मुझे वो पत्थर नहीं मिल रहा है। और ऐसा कहते हुए वो जंगल में अपने घर चला जाता है। इधर रोली उदास होकर उस पत्थर के बारे में सोचने लगती है कि अब वो क्या करे, उस पत्थर को कैसे ढूंढे। तभी उसे याद आता है कि नानी ने उसे पत्थर देते वक्त कहा था कि अगर यह पत्थर कहीं खो जाए तो तुम आग और पानी की भी मदद ले सकती हो। और वो फिर बिना समय गवाए आग के पास जाने का निर्णय लेती है, क्योंकि उसे पता था कि आग और पानी ही है जो इस पत्थर के राज को जानते हैं और वो इसकी मदद भी करेंगे। ऐसा सोचते सोचते रोली आग के पास पहुंच जाती है और कहती है, मेरी मदद करो ना, मेरी चमकीले जादुई पत्थर कहीं खो गई है, उसे ढूंढने में। तुम्हारा जादुई पत्थर कहाँ खो गया है? मेरे घोंसले के आसपास ही कहीं होगा। तभी आग कहती है, रोली, मुझे माफ़ करो, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मैं तुम्हारी मदद करने आया तो पूरा जंगल जलकर राख हो जाएगा
अगर ये जंगल के बाहर होता तो मैं तुम्हारी मदद अवश्य करता। ये सुनकर रोली उदास हो जाती है और पानी के पास चली जाती है और कहती है कि मेरा चमकीला पत्थर कहीं खो गया है, उसे ढूंढने में मेरी मदद करो ना। यह सुनकर पानी चौंक जाती है और कहती है, क्या वो जादुई चमकीला पत्थर खो गया है? हाँ हाँ, कल जो तूफान आया था उस तूफान में मेरी घोंसला टूट गया और वो पत्थर भी कहीं खो गया। रोली, तुम्हें पता है ना कि अगर वो पत्थर किसी गलत हाथों में चला गया तो कितना बुरा हो सकता है। ये सुन रोली कहती है, जी मुझे पता है, इसलिए मैं जितना जल्दी हो उसे ढूंढना चाहती हूँ। पानी कहती है, लेकिन रोली, मैं अब इस अवस्था में नहीं हूँ कि तुम्हारी मदद कर पाऊँ, क्योंकि पहले की तरह अब मैं फैली हुई नहीं हूँ। मैं सीमित हो चुकी हूँ, मैं वहाँ तक नहीं पहुँच सकती, इसलिए मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊँगी। लेकिन मैं तुम्हें एक सलाह दे सकती हूँ जहाँ से तुम्हें पक्का मदद मिलेगा। इस पर तुम चींटी रानी के पास जा सकती हो, जो पास के ही एक टोले में रहती है। उनसे तुम्हें मदद अवश्य मिलेगी। उनके सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है। यह सुनने के बाद रोली तुरंत वहाँ से उड़कर चींटी के यहाँ जाती है। खाती हूँ मीठा और पीती हूँ पानी, मेरा नाम है चींटी, मेरा नाम है चींटी। तभी रोली कहती है कि सुनो चींटी, मुझे यहाँ पानी ने भेजा है मेरी मदद के लिए, आपसे बात करने के लिए। और सारी बातें बताती है और फिर रोली अपनी सारी बातें चींटी को बताती है और सब बातें सुनने के बाद चींटी तैयार हो जाती है उसकी मदद करने के लिए और साथ में अपनी सेना को भी लेकर जाती है। और चींटी अपने सूंघने की शक्ति से बड़े ही आसानी से उस पत्थर की जगह पर पहुंच जाती है और वो चमकीला पत्थर उठाकर रोली चिड़िया को दे देती है। चमकीला पत्थर को देखकर रोली की आंखों में खुशी के आंसू बहने लगते हैं और रोली कहती है, चींटी बहन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? आपको नहीं पता आपने मेरी कितनी बड़ी मदद की है। यह सुन चींटी कहती है कि अरे नहीं, ये तो मेरा फर्ज था, दुख में हमें सबकी मदद करनी चाहिए। इस पर रोली बोली कि चींटी बहन, जीवन में अगर कोई परेशानी या कुछ भी मदद लगे तो बेझिझक मेरे पास आना, मैं तुम्हारी मदद अवश्य करूंगी। Like and subscribe.